उसी दौरान 4 लोग आते हैं जिनका ताल्लुक आरएसएस से है। जो घटना मौलाना तौसीफ रजा साहब के साथ हुई थी, ठीक वैसी ही शायद एक और घटना को अंजाम देने की साजिश थी। वीडियो में दिख रहे मौलाना का नाम इस्लाम बरकाती है, जो कि ट्रेन से सफर कर रहे थे। उसी दौरान 4 लोग आते हैं जिनका ताल्लुक आरएसएस से है और इनसे बदसलूकी करने लगते हैं। मौलाना ने उनको नजरअंदाज करते हुए खामोशी इख्तियार कर ली, जिसके बावजूद भी वो बदबख्त हाथापाई पर उतर आए। गनीमत यह थी कि बगल वाले डिब्बे में ही आरपीएफ के जवान मौजूद थे, जिन्होंने मौके पर आके मौलाना की हिफाजत की, वरना शायद हम एक और उलेमा को खो देते। आखिर ऐसा कब तक चलता रहेगा? इंसाफ की गुहार लगाएं तो लगाएं किससे? कोई नहीं हमारी सुनवाई करने वाला। मेरी अपने उलेमाओं से एक दरख्वास्त है, जितना हो सके उतना अकेले ट्रैवल करना अवॉइड करें। बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा बोलना, मुसलमानों को बुरा भला कहना मेरे मुंह पे। मैं खामोश रहा, फिर भी उसमें से एक इंसान ने मेरे ऊपर हाथ उठाया और इतने में दूसरे कोच में जो है वो सीआरपीएफ के 2 जवान लेटे हुए थे, वो उठ कर आए और उन्होंने काफ़ी बचाव किया।